पास बिठा कर तू अपने हाथों से मुझे खिलाती थी, जब तक मैं ना खा लेता था माँ तू भी ना खाती थी। चोट मुझे लगती थी तेरी आंखें नीर बहाती थी, मैं तो सो जाता था माँ पर तुझको नींद ना आती थी। मुझ पे बहुत एहसान है तेरे, मुझ पे बहुत एहसान है तेरे, कैसे उन्हें बुलाऊं माँ, दूर हूँ मैं मजबूर।